मौसम तो बारिश का हो रखा है, लग रहा है आज तो आएगी। ऐसा अजीब मौसम हो रखा है, सब कुछ सीला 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 सा। खाट को धूप में रख देती हूँ, थोड़ी देर सूख जाएगी। घर का काम हो गया, कपड़े भी धुल गए, थोड़ी देर कमर सीधी कर लेती हूँ। बारिश आ गई, अब तो नहाऊंगा। मम्मी बारिश आ रही है, मैं नहा लूं क्या? नहलाऊं क्या अभी है? सर्दियों में तो ना नहाया गया तेरे से एक भी दिन है, जब तो तेरे बड़े नाटक चल रहे थे हैं। और अब 4 बूंदें पड़ी नहीं तुझे नहाना है, जाके रूम में पड़ ले चुपचाप। नहाएगा अभी शुरू शुरू की बारिश से बीमार हो जाएगा, ठीक है ना? पैसे खर्च कराने से मतलब है तुझे तो, पैसे बर्बाद करने के लिए नहीं है मेरे पास। इलाज कराते घूमो इनके फिर। नहीं यार कालू, नहीं पूछना मम्मी से, मम्मी तो मना ही करेगी। नहा लेता हूँ। काम करता हूँ, नाली बंद कर देता हूँ, फिर छत में पानी भर जाएगा, फिर उसमें तैरूंगा। इतनी तेज आनी चाहिए, इतनी तेज, इतना इतना पानी भर जाए, इतना इतना डूब जाए सब लोग। अरे कालू तूने बोला और बारिश आ गई, तू तो भगवान है कालू, भगवान। बारिश आ गई क्या? अरे मैया, कपड़े सूख रहे थे, मेरा तो सब सामान बाहर सूख रहा था। अरे मैया, खाट भी भीग गई, झाड़ू भीग गए, कपड़े भीग गए। ये 2 मिनट के लिए आंख लगी, सब चौपट हो गया। ठंड लग रही है अब तो। नहा रहा है ना? मजे आ रहे हैं खूब। अरे मम्मी बहुत मजे आ रहे हैं, बहुत। ये खाट ना दिखी तुझे? और वो झाड़ू भी ना दिखे होंगे, और ये कपड़े ना दिखे? मम्मी ध्यान नहीं गया मेरा। क्यों ध्यान रहेगा तुझे? रोटियों का तो तू कभी ना भूला एक भी दिन कि मम्मी आज तो रोटी खाना भूल गया मैं। बेशरम, भूल गया। अब मर ले भीतर, कपड़े बदल ले, सुअर की तरह खूब लोट ली। आजा। जा रहा। कहाँ? अब ये भी मुझे समझाना पड़ेगा कि बाहर ही खड़ा रहे, गुस्सा आ रहा है भीतर ही गीले कपड़ों में। यही ला के दे रही हूँ कपड़े, भीतर पूरा छप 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 करेगा, अंदर भी पैर बना के गीले। यहीं खड़ा रहे, ला रही हूँ कपड़े। ले पहले ये बिना दिमाग वाली खोपड़ी पोंछ ले, नहीं तो ठंड लग जाएगी। अब हो ना तू बीमार, डॉक्टर को कतई नहीं दिखाऊंगी। मेरा नाम भी लक्ष्मी है, देख तू अब। कपड़े बदल लिए? बदल लिए मम्मी। तो ये क्या गांव का सरपंच उठा के रखेगा? उठा के रख दे बाल्टी में चुपचाप। नौकर लग रही है तेरी में, है? रख उठा के इनको अभी। ले अब छी छी रिश्तेदार, अब ना दिखाऊं तुझे डॉक्टर को। क्या बिस्तर में घुस जा नूरा फतेही, सुकड़ रहा है पूरा, घुस बिस्तर में। और ये ले अदरक और काली मिर्च का दूध, ले पी इसको, थोड़ी ठंड में आराम होगा। देखो तो सही, क्या सो तो गया है, चेक करूं कहीं बुखार तो नहीं। बुखार आ गया छोरे को, गोली लेके आऊं। कालू ले बेटा उठ, ले गोली ले। बुखार आ रहा है तुझे, ले गोली ले, ले उठ। तुझे तो लगे कि पागल है मम्मी तो है, ऐसे ही बोले। नहाना नहीं था तुझे,
पहली बारिश नुकसान करे है ना। अब उतरे तो ठीक है बुखार, नहीं फिर मैं डॉक्टर को बुलाऊंगी। ठीक है? ठीक है मम्मी।